हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो आपका मेरे एक और नए ब्लॉग में स्वागत है। कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे। तो पता नहीं कल परसों से पता नहीं किसकी आवाज़ आ रही थी रात में। तो अभी हम लोग जा रहे हैं देखने, मतलब मेरे घर से थोड़ा दूर है, थोड़ा उधर इंटीरियर स्थान पड़ जाता है। तो अभी मैं और मेरी छोटी वाली सिस्टर जा रहे हैं, वहाँ जाएंगे देखने की। मतलब ऐसे लगता है जैसे छोटे छोटे बच्चे आवाज़ करते हों। तो जा रही हूँ देखने की क्या है। तो अभी जा रही हूँ। है कि कुतिया बच्चा दी है, छोटे छोटे पप्पी। तो जा रही हूँ उन्हीं को देखने, मैं और सिस्टर। हम लोगों के पास कुछ काम धंधा है नहीं, यही करते रहते, ढूंढते रहते। और वैसे भी मुझे जानवर के बच्चे बहुत अच्छे लगते हैं। यहीं पे बोल शायद रहते हैं, इतना ज़्यादा कचड़ा है कि यहाँ बहुत सांप बिच्छू भी रहते हैं। यहाँ कोई रहता है नहीं। इधर पहले यहाँ पे घर था, जो घर गिरा दिए हैं। हाँ, तो यहाँ बहुत सांप बिच्छू रहते हैं, डर भी लग रहा है। चलो चलना। कहाँ पे है? वो अंदर। वहाँ हाँ, वहाँ कुछ है था ना? नहीं चला ना, देख कर चला। इतना ज़्यादा यहाँ घास है कि जाने की हिम्मत नहीं हो रही है। चल चलो, आराम से चलो। चलो। है क्या बराबर खुला था? चल हटा। है यार वो बाबू जी ऐसे तो करते नहीं ला है एक टोर क्या बड़ा टोरी है। अच्छे से आया है, ऐसे दिखाने इसमें है, लेकिन दिख नहीं रहा है। पता नहीं, ये दरवाजा लगा है तो हट ही नहीं रहा है। रुका। हाय हाय ये अंशु काला सफेद रे चित खबर मां का आ, तू आ। वीडियो नहीं बहुत अच्छा है। मातारियो कुछ नहीं कर रहा है। मिट्टी हटा रही हैं अंदर जाने के लिए। अंदर ये अंदर इतना ज्यादा मिट्टी है कि खुल ही नहीं रहा दरवाजे। देखा हाथ में बाज न जाए। रुका। तो यहाँ पे बच्चे छोटे छोटे रहते हैं, तभी तो मैं सोचूंगी रात रात भर किनकी आवाज़ आती है। कितने सारे हैं और इसका मन था अंदर जाने के लिए कि अंदर जाएंगे और उनको लेके खिलाएंगे, लेकिन वो बच्चे उसकी मम्मी लग रहा था जैसे काट लेगी। सबको डर लगता है भाई, उसको लगा होगा कि कहीं हमारे बच्चों को ये ले तो नहीं जाएंगे। और मुझे भी डर लग रहा था कहीं काटे ना। तो बोले चलो हो गया, जब वो ना रहेगी तब फिर चलेंगे किसी दिन, और फिर उनको अपने घर लाएंगे। तो अभी जा रहे हैं घर। देखा था काट नहीं अंदर। तो इतना वहाँ कचड़ा है, वो अंदर से इतनी मिट्टी है कि दरवाजा खुल ही नहीं रहा था। फालतू का परेशान हुए। इतना ज़्यादा मिट्टी निकाली, ऊपर से लग रहा था कि उसकी उन लोगों की मम्मी खा लेगी। हमारे तरफ बहुत ठंड बढ़ गई है, और चाहे इंसान हो चाहे जानवर हो, सबको ठंड लगती है। वो तो अभी छोटे छोटे बच्चे हैं। तो सोच रही थी कि ले जाऊं और पैरा रख दूं। बोलते हैं कि मतलब पैरा वैरा में ज़्यादा ठंड नहीं लगती है। अभी भी गांव में लोग सोते हैं, तो अभी मैं जा रही हूँ और रख दूं पैरा, कहीं उनको ठंड ना लग जाए। अभी हम लोग लेके जा रहे हैं पैरा। हमारे यहाँ वो क्या बोलते हैं, डॉगी जो भी होगा, हम लोग तो कुतिया बोलते हैं। तो अभी वो बच्चा दी है, और हमारे तरफ इतना ठंड बढ़ गया है
जैसा कि आप लोग देख सकते हैं चारों तरफ खेत ही खेत है। और यहाँ जैसे सिंचाई हो रही है तो और ज़्यादा ठंड, गांव में बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है। पेड़ पौधे भी रहते हैं, छोटे छोटे बच्चे हैं तो कहीं उनको ठंड ना लग जाए, तो वही लेके जा रही हैं। अभी सोच रहे हैं कि कहीं गिर न जाए। सुबह टाइम गए थे मैं और सिस्टर, तो देख के आए थे, तो बोल रहे थे कि पैरा रख देंगे, तो अभी जा रहे हैं रखने। छोटे छोटे बच्चों को देख सकते हैं, अभी इनकी मम्मी नहीं है। एक कालू वाला मेरा है, वो वाला, ये वाला, इसको लेके जाएंगे अपने घर, बट अभी बहुत छोटे छोटे हैं, इनको नहीं ले जा सकते हैं, तो ये लाए हैं, अभी रख दे। अभी ये डर रहे हैं, सोच रहे हैं क्या लेके आई है। कितने प्यारे प्यारे हैं। पहले के ज़माने में ऐसे ही लोग पैरा रख के और ऊपर से जो भी रहता था रजाई वजाई बिछा के सोते थे, तो ठंड नहीं लगती थी ठंड के सीजन में। अभी भी हमारे यहाँ ऐसे ही करते हैं, मतलब मेरे यहाँ नहीं करते हैं, लेकिन गाँव गंवई में अभी भी ऐसे ही सोते हैं। तुम लोग कहाँ छुप रहे हो, इधर चलो उधर चलो। इधर चलो बच्चे लोग, चलो चलो। तो देख सकते हैं आप लोग, इनमें से कौन सा चाहिए कमेंट में बताइए, हम आप लोग यहाँ भिजवा देंगे। और इनकी माता श्री नहीं है, इसको लेके जाएंगे घर अब, लेकिन अभी बहुत छोटा है ना, इसको ना अभी मम्मी के दूध की ज़रूरत है, इसलिए इसको नहीं ले जाएंगे अभी। अभी ये कुछ दिन अपने मम्मी के पास रहेगा, फिर मेरे पास आएगा, है ना बच्चे, है ना कालू। और इसका नाम भी मैं सोच रही हूँ कि काला है तो इसका नाम है कालू। एक मेरे घर कल्लू डाउन है कि आ जाएगा कालू, पालू पालू आ जाएगा कालू। देख सकते हैं कितना प्यारा है, देख सकती हैं कितना छुंजर छुंजर है, कितना छुंजर छुंजर छुंजर। हाय बोलो, हाय गाइस, हाय दोस्तों, कैसे हो आप लोग, बोलो। अभी ये अपने भाई बहनों के साथ रहेगा, इसीलिए इसको रख रहे हैं। छोटे छोटे बच्चे हैं चाहे इंसान के हों चाहे किसी जानवर के बच्चे हों, छोटे छोटे बच्चे अच्छे लगते ही हैं। तो उसमें से जो एक है ब्लैक वाला, बोलते हैं कि काला कुत्ता पालना चाहिए, शुभ होता है, तो मैं भी एक कुत्ता पालूंगी। मेरे यहाँ वैसे भी नहीं, हम लोग इसलिए नहीं पालते हैं क्योंकि एक ऐसी बिल्ली थी, हाँ, तो जब ही मतलब अच्छे दिखने लगेंगे, हाँ, कुछ दिन जैसे साल 2 साल होंगे, इतने में फिर उनको पता नहीं क्या हो जाता है, ख़त्म हो जाते हैं। बोलते हैं मेरे यहाँ के कुत्ते उत्ते नहीं वो सहते हैं, मतलब मर जाते हैं, पता नहीं उनको क्या हो जाता है कि जब ही अच्छे मस्त दिखने लगेंगे, हाँ, तो फिर वो पागल हो जाते हैं, पगला जाएंगे, फिर घर छोड़ के कहीं दूर जाके मर जाते हैं। फिर पाल ओल के और फिर जब छोटे से लेके बड़े करो तो फिर बहुत बुरा लगता है। तो इसीलिए दादी लोग बोलती हैं कि मत पालो फालतू का, फिर बाद में तकलीफ़ होती है जब मर जाते हैं तो। लेकिन मैं इस बार पालूंगी एक कुत्ता। मेरा बहुत दिन से मन था, लेकिन मम्मी बोल रही थी कि सेवा कौन करेगा, पर इस बार मैं पालूंगी, मैं खुद करूंगी सब कुछ। और
आप लोगों को मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और मुझे सपोर्ट करिए, जो मैं हर वीडियो में बोलती हूँ इस वीडियो में भी बोल रही हूँ कि आप लोग मुझे सपोर्ट करिए बहुत सारा। और जो चैनल पे नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और प्यारे प्यारे कमेंट करिए और कमेंट में बताइए और लाइक करिए, शेयर करिए, बहुत सारा एकदम दबा के शेयर करना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।